अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की इस वीडियो में मैं एक बार फिर आपके साथ एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आया हूँ। और आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि ये देखिए, ये हमारी बाइक का सिलेंसर है। और ये देखिए, हमारे अक्सर बाइक में आवाज़ आती है इस चीज़ की। ठीक है, ये हिलता है और ये देखने में तो बहुत ऐसे लग रहा है कोई बात नहीं, लेकिन जब आप बाइक स्टार्ट करते हैं तो ये भी हिलता है, ये बहुत वाइब्रेट करता है और इसकी बहुत आवाज़ आती है। मैंने समझा ये सिर्फ मेरी बाइक में ही मसला है, लेकिन कुछ दिन पहले मैं अपनी बाइक की कुछ एसेसरीज लेने के लिए गया था और वहाँ पर पार्किंग थी काफ़ी बड़ी। तो मैंने वहाँ पर बाइक अपने स्टैंड पर लगाई और मैंने काफ़ी बाइक का चेक किया ये चीज़ें। तो मुझे वहाँ पर 20-25% बाइक्स में ये प्रॉब्लम नज़र आई। तो मैंने सोचा कि मैं अपने व्यूअर्स को बता दूँ। तो अगर ये काफ़ी यानी कि प्रॉब्लम है तो फिर मैं आपको इसके बारे में सारा गाइड करूँ। ये देखिए, ये ऐसे हिलता है। ठीक है, अब ये देखने से लग रहा है कि आप ये दो नट टाइट करेंगे, ये वाला देखिए पीछे ब्रेक वाला होता है। ठीक है, तो आपका हल हो जाएगा, लेकिन ये टाइट ही नहीं होते हैं। ये बहुत ज़्यादा लगे तो ये टाइट होते नहीं है, और अगर हम हैमर पेचकस यूज़ करेंगे तो ये सिलेंसर नीचे से फट सकता है या ख़राब हो सकता है। तो मैं आपके लिए एक बहुत सस्ती सी टिप लाया हूँ। ये देखिए, अक्सर बाइक्स में होता है, तो आपको जो है पता लग जाए। अक्सर जब हम जाते हैं ना, बाइक चलाते हैं स्पीड में होते हैं, ये बहुत आवाज़ करता है ठक ठक करके। तो उसके लिए आपने सिंपली किसी भी अपने जाना है हार्डवेयर वाली दुकान पर और एक अपने क्लिप ले लेना। ठीक है, ये ज़रा पुराना है। तो ये देखिए, इस साइज़ का आप ना ये साइज़ खुद देख के जाए जो इस साइज़ का हो। ठीक है, तो हमने ये क्लिप लगा देना है। आपको कहीं पे जाने की ज़रूरत नहीं कि कहीं आप वेल्डिंग करा कर ये खोल लें या कुछ करें, ऐसा कुछ सेंसर जानवर ख़राब होगा। तो ये देखिए, हमने सिंपली ये इसके ऊपर ऐसे करके फिट कर देना है। और उसके बाद ये जो चीज़ है ना, ये देखिए, ये नीचे ये वाली चीज़, एक मिनट मैं ज़रा आपको दिखाता हूँ। ये चीज़ जो है इस सुराख में ये जाना चाहिए। ठीक है, ये आपको खुद समझ आ जाएगा, बहुत ईजी है। और इसके लिए कोई टूल्स की ज़्यादा ज़रूरत कोई नहीं है। आप सिंपली कोई भी ये फ्लैट आपने ले लेना है पेचकस, और इससे आपने ये टाइट करता जाना है। वैसे इसको 8 नंबर की टी भी लग सकती है की, लेकिन आप ये लगाएं, घर में ये होता है। ठीक है, मैं उससे भी कर सकता था, मेरे पास टी पड़ी है, लेकिन मैंने कहा ज़रा व्यूअर्स को ना, उनके पास यही पेचकस ये तो आम हर जगह से मिल जाता है। आप इसको टाइट करते रहना है। अभी आप हल्का सा टाइट कर, जब टाइट होने लगे फिर मैं बताता हूँ आपने क्या करना है। दोस्तों, इस तरह के मैं टिप्स लाता रहता हूँ। अगर आपको, मैंने काफ़ी गियर इंडिकेटर होंडा साइन इंडिकेटर लगाने की और ही मैंने बहुत सारी टिप्स मैंने बताई हुई है चैनल पर, उसके लिए आप चैनल विजिट कर सकते हैं। ये देखिए, अब आप यहाँ पर ला के कहीं पर भी ना, मैं यहाँ पर फिट करना चाह रहा हूँ यहाँ पर। नहीं, मैं भी ना यहाँ पर आके काट देता हूँ फिट। अब मैं दिखाऊंगा भी, आप ये वीडियो देखिए, छोटी सी वीडियो है। अभी भी थोड़ा थोड़ा हिल रहा है, थोड़ा और टाइट कर लें। जहाँ पर हिलना बंद हो जो वहाँ पर आप छोड़ दें। अभी भी है थोड़ा थोड़ा। ये देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल ठीक हो गया। ठीक है, ये देखिए पूरी बाइक हिल रही है, लेकिन ये नहीं हिल रहा। ठीक है, इस तरह टाइट कर लें आप, और ये ब्रेक के ऊपर ना आए यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर आप कर लें, तो ये बहुत अच्छी एक टिप है। ठीक है दोस्तों, तो यही थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, और मज़ीद ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल भी सब्सक्राइब करें। थैंक्स, अल्लाह हाफिज़।